नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबको डेली शॉपिंग चैनल पर। और मैं हूं आपका चैनल होस्ट आसिफ इकबाल। अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर है तो आपको एक इंस्ट्रूमेंट, माइक्रोफोन, जिसे बहुत ज़रूरत पड़ता है, तो ये आपको अगर 1000 के अंदर मिल जाए तो क्या बात है। मैंने कोशिश किया था ये बजट कम करने के लिए, लेकिन सच कहूँ तो इससे पहले मैं ये वायर वाला माइक्रोफोन ख़रीदा था 600 रुपये के अंदर। लेकिन सच में मैं इसके क्वालिटी पे बहुत ही नाराज़ था। और मेरा फ़ोन है आईफोन एसी, जहाँ पर ये अच्छी तरह से सेट नहीं होता था। हालांकि ये भी 3.5 mm जैक है TRSS, ठीक है। तो फिर भी ये सपोर्ट नहीं कर रहा था अच्छी तरह से। वीडियो रिकॉर्डिंग करने के वक्त नॉइज़ आता था। बहुत सारे प्रॉब्लम मैंने इसके साथ फेस किए। तो ये जो वीडियो अभी देख रहे हैं, अभी तक ये एक मेरा मोबाइल फ़ोन का ही कैमरा के साथ जो माइक्रोफोन आता है उसका ही ऑडियो साउंड आपको मिल रहा है, मतलब मोबाइल का ही माइक्रोफोन पे हो रहा है। तो आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। और ये देखिए, मेरे हाथ में है बोया BY-M1। इसका पावर लेवलियर माइक्रोफोन है ये। तो इसका क्वालिटी कैसा है और इसके साथ कितने हद तक मैं सेटिस्फाइड हूँ, और आपको भी पता चल ही जाएगा कुछ देर बाद। ये भी मैं लगा के सुनाने वाला हूँ इसका क्वालिटी कैसा है और वो कैसा था। तो ये वीडियो पर मैं कोई भी साउंड का नॉइज़ कैंसिलेशन नहीं करूँगा, रॉ फाइल अपलोड करूँगा। देर ना करते हुए चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं। तो बोया का B1M1 मेरे हाथ में है, इसे हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। और इसका प्राइस मुझे मिला 888 में, और अभी अमेज़न पे शायद 799 में मिल रहा है। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूँ, तो आप वहाँ से ख़रीद ले सकते हैं। और मैं जितने भी इंस्ट्रूमेंट यूज़ करता हूँ, डेस्कटॉप या फिर मोबाइल, हर एक चीज़ वहाँ पर आपको मिल जाएगा। वायर भी मिल जाएगा। और ये बोया के लिए मुझे एक एडाप्टर का ज़रूरत पड़ा, तो वो लिंक भी मैं दे दूंगा। जब ये मैं अपने डेस्कटॉप पे इंसर्ट करूंगा तो उसका ज़रूरत पड़ेगा। मतलब ये है TRSS केबल, और इसे डेस्कटॉप पे जाके जब TRS का ज़रूरत होता है, मतलब यहाँ पर 2 बॉर्डर रहेगा। ये जो बॉर्डर यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर 3 बॉर्डर है, ठीक है। तो यही डेस्कटॉप पे जाने के बाद काम नहीं करता हर डेस्कटॉप पे। तो यहाँ पर आपको 2 बॉर्डर दिखाई देगा, ब्लैक बॉर्डर 2 दिखाई देगा, तो उसे कहते हैं TRS। ये बहुत रिसर्च करने के बाद पता चला। तो चलिए अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो ये सारे चीज़ आप देख सकते हैं। अभी ये कैरी बैग के अंदर था, ठीक है। ये इसका एक पैकेट था, उसके अंदर था। मैंने इसे निकाल के देखा था, क्योंकि ऑनलाइन पे ऑर्डर करने के बाद चेक करना ही पड़ता है, इसलिए मैंने किया था। तो बेसिकली इसके अंदर और एक चीज़ भी मिलता है आपको। एक यूज़र मैनुअल मिल जाएगा, एक वारंटी कार्ड मिलेगा, शायद 6 महीना या फिर 1 साल के वारंटी मिलता है इसे। और ये नॉर्मल सा यूज़र मैनुअल से इसे हम साइड में रख देंगे। और इसके पीछे आप देख सकते हैं फीचर्स के बारे में लिखा है शायद, ठीक है, आपको दिखाई दे रहा होगा। ये फीचर्स के बारे में लिखा हुआ है, और यहाँ पर एक कोड दिया जाता है जिसे ओरिजिनलिटी के पता चल जाता है, ठीक है। तो अब देख सकते हैं इसका फीचर्स भी बाद में बताता हूँ। उसके पहले पीछे जो फीचर्स लिखा जाता है वो मैं दिखा दूंगा, ठीक है। ये फीचर्स आप सुन लीजिए। तो क्लिप ऑन माइक फॉर स्मार्टफोन्स, DSLR एंड कैम रिकॉर्डर। तो उसके साथ ऑडियो रिकॉर्ड PC एक्सेट्रा में सपोर्ट हो जाता है। हालांकि हर पर्सनल कंप्यूटर या फिर डेस्कटॉप पे सपोर्ट नहीं करता, क्योंकि वो जो जैक लगता है वहाँ पर TRS का ज़रूरत पड़ता है, TRSS नहीं, ये TRSS है, ठीक है। उसके बाद आता है ओमनी डायरेक्शनल कंडेंसर माइक्रोफोन। ये जो अगर आप इस फोम को हटा लेंगे तो यहाँ पर आपको जो दिखाई जाएगा, इसे कहते हैं कंडेंसर माइक्रोफोन। हालांकि बहुत छोटा है लेकिन बहुत पावरफुल है। और इसके बाद आता है कहते हैं हाई क्वालिटी कंडेंसर इज़ आइडियल फॉर वीडियो यूज़।
लो हैंडलिंग नॉइज़, बहुत ही कम नॉइज़ आएगा, इस बोया ने दावा कर चुका है। और इंक्लूड्स लैपल क्लिप्स, इसे हम लैपल क्लिप्स कहते हैं। और उसके साथ आपको मिलेगा ALR44 बैटरी, मतलब इसमें ये जो आप चीज़ देख रहे हैं इसके अंदर एक बैटरी लगाया जाता है जो घड़ी का बैटरी के तरह दिखने में है लेकिन थोड़ा साइज़ में बड़ा है। इसका नाम कहे जाते हैं ALR44 बैटरी। और ये एक फोम वाइंड स्क्रीन है, ये जब भी आप यूज़ करेंगे इस फोम को तब आपका मोबाइल पे जो या फिर कैमरा पे रिकॉर्ड होने के वक्त कुछ नॉइज़ कम आ जाता है। और इसके साथ आते हैं ये एक छोटा सा बैग, ये रखने के लिए। और ये माइक्रोफोन काफ़ी वायर इसका लंबा है, इस माइक्रोफोन का 20 फुट के करीब ये लंबा है। तो अगर आप पहले यूज़ कर रहे हैं तो ठीक ठाक करके रखने में थोड़ा प्रॉब्लम होगा, लेकिन धीरे धीरे आदत पड़ जाएगा। हालांकि ये माइक्रोफोन बिगिनर्स के लिए बहुत ही अच्छा है, मैं भी एक बिगिनर्स हूँ, तो आप समझ सकते हैं मुझे यही ज़रूरत था। तो अगर आप चाहते हैं कि ये चैनल ग्रो होता रहे तो प्लीज़ हमारे साथ सपोर्ट कीजिए, इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। और ये वीडियो कैसा लग रहा है लाइक कर देना इसी बात का, अगर बुरा लगा तो बेझिझक डिसलाइक मत देना। और ये कमेंट बॉक्स में लिख के जाना ये मेरा बुरा कहा या फिर ठीक नहीं था, तो हर एक चीज़ मैं यहाँ पर मेंशन कर दूँगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं स्पेसिफिकेशन में और भी कुछ लिखा है। ट्रांसडक्टर जिसे कहते हैं वो इलेक्ट्रिकल कनेक्शन है, और पोलर पैटर्न है ओमनी डायरेक्शनल। और उसके साथ फ्रीक्वेंसी रेंज है 65 हर्ट्ज टू 18 किलो हर्ट्ज। ओके, तो फ्रीक्वेंसी बहुत ही अच्छा है। सिग्नल नॉइज 74 डेसिबल SPL में है। और सेंसिटिविटी है -30 डेसिबल टू ±30 डेसिबल। और इसके बाद आउटपुट आपको मिलेगा 1000 ओहम और लेस, इसमें कम ज़्यादा नहीं होगा, 1000 से ज़्यादा नहीं है, कम है ओहम। और कनेक्टर 3.5 mm, और उसके साथ आपको 1/8 इंचेस का एक एडाप्टर मिलता है, वो भी मैं दिखा दूंगा। उसके साथ आपको और भी कुछ मिलता है जो अभी मैं बाहर रखा हूँ वो लेता हूँ। तो उसके साथ ये 1/8 इंचेस का एक एडाप्टर, 1/4 इंचेस एडाप्टर मिलता है, इसे 1/4 इंचेस एडाप्टर कहा जाता है। और ये देख सकते हैं एडाप्टर, ये जब कोई बड़े बॉक्स में हम यूज़ करेंगे माइक्रोफोन के ज़रूरत पड़ेगा तो इसको हम अटैच कर लेंगे। अगर इसके बाद अगर आपको डेस्कटॉप पे भी कनेक्ट करना होगा तो इसके ऊपर और एक कनेक्टर आता है जिसे कनेक्ट करना पड़ता है, उसका लिंक भी मैं नीचे दे दूंगा, तो आप खरीद सकते हो। और इसको आप डायमेंशन अगर कहा जाए तो माइक्रोफोन 18 mm एच इंटू 8.30 mm वाइड इंटू 8.30 mm डायमेंशन केबल है। और माइक्रोफोन का वेट है 2.5 ग्राम, ठीक है, मतलब ये माइक्रोफोन सिर्फ इसको कहा गया है माइक्रोफोन 2.5 ग्राम। और उसके साथ पावर मॉड्यूल है 18 ग्राम। तो ये था छोटा सा फीचर्स। और आपको आप देख सकते हैं ये एक एडाप्टर मिलता है जब भी कोई साउंड सिस्टम बॉक्स में यूज़ किया जाए तो इसका ज़रूरत पड़ता है। आप देख सकते हैं कितना बड़ा है, इसे 1/4 इंचेस कहा जाता है एडाप्टर। और ये आसानी से इसमें अटैच हो जाता है। लेकिन अगर आपके पास डेस्कटॉप हो, अगर ये 3.5 mm अब देख सकते हैं ये सपोर्ट नहीं कर रहा, तो आपको उस वक्त एक और अलग से एडाप्टर खरीदना पड़ता है, उसे कहते हैं TRSS टू TRS एडाप्टर। उसका लिंक मैं नीचे दे दूँगा। बहुत ज़रूरत होता है जो लोग डेस्कटॉप के स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ साथ वीडियो के रिकॉर्ड करता है। तो इसके बाद आते हैं इसका बैटरी पे, कैसा है ये बैटरी आपको दिखा दूंगा। ये खोलने के लिए क्या करना पड़ता है आप देख सकते हो, ये ऐसे खोल जाता है। ये देखिए ये एक बैटरी है, ठीक है, ये एक बैटरी है। यहाँ पर आपको ऊपर में प्लस माइनस का साइन दिया गया है, आप देख सकते हो। तो प्लस माइनस चेक करके अपने बैटरी को इंसर्ट कर देना और ये काम करता लगेगा, काम करने लगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं
यहाँ पर कैमरा के लिए ऊपर बटन पे जाना पड़ेगा या फिर नीचे जाना पड़ेगा, ये इंस्ट्रक्शन भी नीचे दिया गया है। ये देखिए, देख सकते हैं, ऊपर अगर जाएगा तो कैमरा के लिए है, नीचे है तो स्मार्टफोन के लिए। हालांकि मुझे स्मार्टफोन की ज़रूरत पड़ता है, तो चलिए देख लेते हैं इस पर आपको इम्प्रेशन कैसा मिलता है। तो आप देख सकते हैं मैंने अभी भी ये फोम अटैच नहीं किया। ये अटैच करूँगा पहले, विदाउट फोम में चेक करूँगा, उसके बाद ये ऐड करूँगा। तो अभी मैंने अपना मोबाइल के साथ विदाउट फोम के ज़रिए ये अटैच कर लिया है, और आपको सुनने में आ रहा होगा कि ये वीडियो कैसा हो रहा है या फिर अच्छा है बुरा है, आपको ही पता चल जाएगा, क्योंकि मैं वीडियो अभी तक सुना नहीं हूँ और विदाउट फोम में कर रहा हूँ। तो आप समझ सकते हैं कैसा हो रहा है। अब मैं फोम लगा कर दिखाऊँगा कि इसे लगाने के बाद आपका नॉइज़ कितने हद तक डिक्रीज़ होता है या फिर कोई भी दिक्कत आ रहा है या नहीं। तो चलिए इसे भी अटैच कर लेते हैं। और ये जो क्लिप है ये पहले बाहर ही था, मैंने इसे अटैच किया, उसके बाद आपको तो कहा है मैंने कि प्रोडक्ट चेक करने के लिए मुझे ये सब करना पड़ा, तो सॉरी इसके लिए। लेकिन आपको मेन प्रोडक्ट के बारे में पता चल जाएगा, ये इसका क्वालिटी कितना आता है, कितना हद तक ठीक है। तो चलिए फोम को अटैच कर लेते हैं। तो अभी मैंने अटैच कर लिया, आप सुन सकते हैं मेरे बात, इतने मुंह के इतने पास लाकर मैं बात कर रहा हूँ, और थोड़ा दूर जाकर भी चेक करूँगा। हेलो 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 हेलो। और माइक्रोफोन हम बेसिकली यूज़ करते हैं यहाँ पर, तो आप देख सकते हैं आपको कैसा लग रहा है सुनने में। हेलो, चेक चेक चेक, हेलो। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, कमेंट कर देना और शेयर कर देना। अगर बुरा लगा हो तो प्लीज़ बेझिझक डिसलाइक मार देना, मुझे खुशी होगा कि आप लोगों ने जेन्युइन ओपिनियन दिया। और रहा सवाल इस माइक्रोफोन का, तो पहले ही कह चुका हूँ, इससे लिंक में मैं दे दूँगा, आप ख़रीद सकते हो। और आपको तो पता ही है मैं फेसबुक और इंस्टाग्राम दोनों पर ही अवेलेबल हूँ, तो उसका लिंक पे नीचे दे दूँगा, आप स्क्रीन पे दे सकते हो फेसबुक और इंस्टाग्राम के। ये लिंक पे अगर पेज टाइप करोगे तो मेरा अकाउंट भी आ जाएगा सीधा, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।